एक herbal और Ayurvedic syrup जो हर तरह की खांसी के लिए बहुत असरदार है। इसमें मौजूद है तुलसी, बनापशा, मुलेठी और शहद जो गले को सुकून देते हैं और इन्फेक्शन को फाइट करते हैं। ड्राई हो या वेट कॉफ, हनीटस दोनों में इफेक्टिव है। सबसे अच्छी बात, ये 100% नेचुरल है, बिना किसी साइड इफ़ेक्ट्स के, न नींद लाए न नुकसानदेह। छोटे बच्चे, जवान या बुजुर्ग सब इसे यूज़ कर सकते हैं। डोज क्या है? 1 चम्मच दिन में 2 दफ़ा। एडल्ट्स के लिए 2 चम्मच दिन में 3 दफ़ा। अगर आप खांसी से परेशान हैं, गले में जलन या खराश महसूस हो रहा है, तो अब हनीटस के साथ लीजिए। ये सिर्फ दवा नहीं, एक हर्बल प्रोटेक्शन है जो आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम को स्ट्रॉन्ग बनाता है। तो देर किस बात की? आज ही अपने करीबी मेडिकल स्टोर से हनीटस सिरप ले आइए। और अगर ये वीडियो पसंद आए हो तो लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। शुक्रिया दोस्तों।